हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल आर के कार लालसड़ में एक बार फिर से। तो दोस्तों आज मैं बात करूँ मारुति इक्को के बारे में। तो जैसे कि मारुति इक्को होती है, क्या मारुति इक्को क्या मारुति वैन वगैरह कोई सी भी गाड़ी हो, इन गाड़ियों में पता क्या होता है, जैसे पीछे अपन गाड़ी चलाते हो दचकों में इसमें आवाज़ आती है ना, कड़ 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 कड़। जैसे कहीं भी दचकों में या कच्ची रोड में हम चलाते हैं गाड़ी को तो व्हील में से आवाज़ आती है कट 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 कट। तो इस गाड़ी में भी यही इशू है। तो मेरे को लगा कि भाई पब्लिक को बता देना चाहिए ये चीज़, भाई क्या है क्या नहीं होता है। देखो आप क्या करेंगे, जैसे इसमें आवाज़ आएगी दचकों में चलेंगे तो इसमें से आवाज़ आती है कड़ो कड़ो कड़ो, बहुत भयंकर है ना। तो मैकेनिक आपको क्या बोलता है, भैया पीछे का यानी कि इसका सस्पेंशन खुलेगा, इसकी स्प्रिंग डलेगी, शॉकर डलेंगे, यानी ऐसा कुछ अट्टम सट्टम बताने लग जाते हैं, है ना। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, आप खुद चाहें तो घर पर भी कर सकते हैं वैसे तो, बाकी आप मैकेनिक के जाकर भी करा सकते हैं। एक मामूली सी, सिर्फ एक मामूली सी प्रॉब्लम होती है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ क्या होता है, क्यों आती है आवाज़ें। और यानी कि जब गाड़ी नई नई होती है जब तो नहीं आती, लेकिन थोड़ी पुरानी होने लग जाती या फिर थोड़ा बहुत यानी थोड़ी बहुत किलोमीटर चल जाती है, 50-60 हज़ार जब आने लग जाती है तो क्यों आती है और रीज़न क्या है मैं दिखाता हूँ। व्हील खोलना पड़ेगा, मैं थोड़ा सा व्हील खोल के दिखाता हूँ मैं आपको। तो दोस्तों देखो, अगर आप घर पे करना चाहें तो देखो टायर खोल लिया मैंने, और ये 12 नंबर नट लेना है और इसमें यूँ कसना है बस। इसको कसने से क्या ड्रम है ना यूजुअली बाहर आ जाएगा। ये देखिए, एक मिनट मैं इसको कस लेता हूँ पकड़ कर। तो ये देखिए दोस्तों, ये नट को कसने के बाद में इसमें गैप हो जाएगा। गैप होने के बाद में एक हथौड़ी लेकर इसके यहाँ पर मारनी है बस। ये देखिए ये हो गया लूज, यानी अंदर लेदर क्या पकड़ कर लेते हैं। ये देखिए अब मैं इसे दोनों हाथ से निकालना पड़ेगा। अब ये नट देखो, ये नट भी लूज हो गया। ये देखो अब इसे और कसना है बस, यूँ कसते रहना और चोट मारते रहना लूज कर करके। 2-3 चूड़ी कसी, फिर यहाँ पे चोट मारनी बस। ये देखिए ये लूज होता जा रहा है धीरे धीरे नट। ये देखिए इस तरीके से करते रहना और ये ड्रम बाहर आ जाएगा आपका। ये देखिए ये आ गया ड्रम बाहर। ये देखिए मैं एक हाथ से निकाल रहा हूँ। ये देखिए आप लगा लीजिए तो आप दोनों हाथ से निकाल सकते हैं। ये देखिए, और ड्रम बाहर आने के बाद में देखो दोस्तों आपको दिखाता हूँ। ये देखो ये लेदर देखो आपके कितने ज़्यादा हिल रहे हैं, मतलब ये लूज हो चुका है बहुत ज़्यादा। ये देखिए अब ये क्या होता है, जैसे अपन गाड़ी दचकों में चलती है ना तो लेदर है ना इसमें अड़ते हैं, बहुत भयंकर हिलते हैं। ये क्या होता है, ये प्लेट होती है ना, इसका अड़ा रहता है लेदर पीछे से, इसका लोहा इसका अड़ा रहता है। तो ये देखिए मैं दिखा देता हूँ, देखो निशान भी देखो, निशान आ रहे हैं। ये देखो ये लेदर बिल्कुल लूज हो चुका है। इनकी ये कील किट है ना, ये ख़राब होने की वजह से बड़बड़ बसते हैं इसमें और उसकी आवाज़ आती है। और उसके बदले में आपको मैकेनिक बता देता है सब कुछ कि भाई साहब कि स्प्रिंग के ये भी डलेगी, इसकी स्प्रिंग भी डलेगी, इसका टेम्पर डाउन हो गया, शोकर भी ख़त्म बता सकता है, या आर्म की गुटके भी ख़त्म बता सकता है, यानी कि मोटा खर्चा बता सकते हैं। जबकि क्या होता है दोस्तों, ये देखो कील किट है, देखो ये देखो ये बिल्कुल लूज हो चुकी है। लूज होने की वजह से लेदर इसमें आवाज़ करते हैं भयंकर, ऐसा लगता है जैसे घुंघरू बज रहे हो इसमें। तो अगर आपकी गाड़ी में ये आवाज़ आए तो सबसे पहले ये चेक कराएं। तो देखो मैं अभी ये हटाता हूँ, देखो नहीं डालता हूँ, फिर देखना है लेदर। देखिए अभी तो देखिए दोस्तों, ये देखिए ये यूँ देखो यूँ करने पर, और ये कील किट देखिए बिल्कुल लूज पड़ी हुई है। ये देखो दोनों साइड की, ये देखें ये बिल्कुल लूज पड़ी हुई है, इसलिए ये आवाज़ करती है बहुत भयंकर। अभी मैं नहीं डालता हूँ, फिर देखना कितनी फिक्स होगी ये। तो ये देखिए दोस्तों हमने ये कील किट नहीं डाल दी। अब देखो मैं दिखाता हूँ, देखो बहुत स्ट्रॉन्ग यानी टाइट करने से ये मूव हो रही है। ये देखो यानी बहुत टाइट होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि आराम से यानी कि बिल्कुल लूज पड़ रही हूँ। अब ये देखिए मैंने नहीं लगा दी है, और इसके लेदर भी थोड़े डाउन थे दोस्तों, ये देखिए, इसलिए मैंने सोचा लेदर भी डाल देते हैं। तो क्योंकि लेदर डालने का भी एक, देखो आप लोगों को एक चीज़ और बता दूँ मैं, ये मारुति इक्को है ना, लेकिन इसमें आपको एक चीज़ बता दूँ, देखो वैन के लेदर ही लगते हैं, लेदर वैन के ही लगते हैं, सिर्फ एक है ना ये पत्ती का फ़र्क आता है। और आपको इको के नाम से है ना दोस्तों ये लेदर भी महंगे दिए जाते हैं, जबकि वैन के ही लग जाते हैं, इसमें वैन के ही लगते हैं। सिर्फ एक ये पत्ती का फ़र्क आता है, ये आती है ना जो हैंडबैग की पत्ती, इसका हल्का सा फ़र्क आता है, बाकी लेदर सेम होते हैं, सेम। यानी कि पुरानी पत्ती भी आप ना वैन के लेदर में ये देखिए लगा के लगाएंगे ना तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि आपको इक्को के नाम से लेदर दिए जाते हैं और आपसे मोटा पैसा लिया जाता है। अगर आप वैन के नाम से लोगे तो 900 और कोई रुपये में ओरिजिनल के भी इसके लेदर आ जाएंगे। अब इक्को के नाम से लेंगे ना तो इक्को के नाम से आपसे महंगे पैसे लिए जाएंगे, और लेदर यही आएंगे। क्या दोस्तों, लेदर यही आएंगे
और आपसे पैसा मोटा लिया जाएगा। बस ये काम किया जाता है और कुछ नहीं होता। बाकी अब ये देखिए सिर्फ ये कील किट की कमी थी। अगर मैं इसमें लेदर भी नहीं डालता और अगर ये कील किट डाल देता तो भी इसकी आवाज़ बिल्कुल साइलेंट हो जाती। तो इस तरीके से ध्यान रखना है दोस्तों आप लोगों को भी। अगर आपकी गाड़ी में अगर ऐसी कोई पीछे से आवाज़ आ रही है और आपको कोई यूँ बताया ना भाई इसकी स्प्रिंग शोकर ये ख़त्म है, ये सब ख़त्म है, तो बात नहीं सुननी है। पहले आपको ये खुलवाना है ड्रम, या फिर घर पर आपको जो मैंने बताया ना वीडियो में, ऐसे ही आप खुद ही आराम से खोल ले अपने ड्रम को और इनको चेक करें लूज तो नहीं है। लेदरों को यूँ हिला के देखा, देखे ये देखिए पूरी ताकत से मैं हिला रहा हूँ, ये देखिए ये लेदर हिल ही नहीं रहा बिल्कुल भी। ये देखिए अब इसके जोर जोर से देंगे तो ही लेदर नीचे ऊपर जाएगा, वरना लूज नहीं रहेगा। अगर ये लेदर लूज है ना आपका यूँ हिलाने पे नाच रहा है, हिल रहा है, तो समझ लीजिए वो लेदर की आवाज़ है और कुछ की भी आवाज़ नहीं है दशकों में। और आपको एक कील किट की आवाज़ है, ये कील किट नहीं डाल देनी है बस, और आपकी गाड़ी की आवाज़ बंद। आप चाहे तो घर पर भी डाल सकते हैं, चाहे मैकेनिक के ले जाकर डलवा दें। तो इस तरीके से आप लोगों को फ्रॉड का काम किया जाता है दोस्तों, इसलिए मैं वीडियो बनाता हूँ। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो दोस्तों, और इससे आपका कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर होगा दोस्तों, क्योंकि मैं हमेशा पब्लिक प्रॉफिट की और पब्लिक की नॉलेज बढ़ाने के लिए काम करता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने देखा, मैंने इस गाड़ी में सिर्फ एक ये कील किट यानी ये छोटी सी 2 पत्तियाँ आती हैं और एक कील आती है इनके साथ साथ, यानी कि ये सिर्फ ये कील किट की वजह से यानी इतनी भयंकर आवाज़ आती है पीछे के लेदरों में से, पीछे के व्हील में से, कि आप कंफ्यूज हो जाते हैं एक पल के लिए। तो क्योंकि क्या होता है मेटल से मेटल टकराता है, मेटल यानी लोहे से लोहा टकराता है, मतलब वो लेदर है ना पीछे वो पत्ती काटा रहता है उसकी प्लेट के, तो जो लूज पड़ जाता है तो वाइब्रेट करता है, बहुत तेज़ आवाज़ देता है, यानी कि ऐसा लगता है जैसे कोई चीज़ टूट के गिरेगी। अब तो ये आवाज़ आती है दोस्तों, मैं आपको बता दूं। और प्रॉब्लम भी छोटी सी है, सॉल्यूशन भी बहुत छोटा है। जो मैंने बताया ना पत्ती, ये कील किट आप चाहो तो आप घर पर खुद लगा लें या मैकेनिक के जाके कील किट नहीं डलवा दें, आपकी गाड़ी की आवाज़ बिल्कुल साइलेंट हो जाएगी। पीछे से जो आती है ना गड़गड़ गड़गड़ यानी बहुत तेज घुंघरू बजने की टाइप की आवाज़, वो सारी आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। ये ध्यान रखें। और ये वीडियो मैंने इसलिए बनाए हैं ताकि आप लोगों के साथ ये सब ना हो, क्योंकि कई होता है कई यानी मेरे पास यूट्यूब पे ही कमेंट है दोस्तों, यूट्यूब पे ही लोग बाग मेरे से बोलते हैं उनको भैया हमारे पीछे के व्हील में से कहीं कच्ची रोड पे चलता है तो बहुत तेज़ आवाज़ आती है। और मैकेनिक लोग यानी कि पूरा पीछे का सस्पेंशन का काम करने की बोलते हैं। ये यूट्यूब के ही कंप्लेंट है मेरे पास ये, इसीलिए मैंने ये वीडियो बना कर डाली है। क्योंकि इतनी ज़्यादा वो है कि कुछ भी बोल देते हैं, कुछ भी बोल देते हैं कि भाई ये ख़त्म है वो ख़त्म है, बाकी सिर्फ डलती है छोटी सी चीज़ें पत्ती। आप खुद भी एक बार अगर आपकी गाड़ी में ऐसी कोई आवाज़ आ रही हो जो पीछे कोई चीज़ व्हील के अंदर आवाज़ कर रही है, ऐसा लग रहा है कोई चीज़ खुल के गिर गई और आवाज़ आ रही है, तो आप पहले व्हील खोलें, जो मैंने तरीके बताया उस तरीके खोलो। और ये कील किट है ना, एक प्लास ले और इसे कील है ना बीच वाली, इसको पकड़ के और यूँ घुमाते ही निकल जाएगी, ये पत्ती में से निकल जाएगी, लॉक होती है उसमें घुमाते ही निकल जाएगी, और दूसरी रिप्लेस कर दे आप, आपकी गाड़ी की आवाज़ बिल्कुल साइलेंट हो जाएगी पीछे के व्हील में से। ये चीज़ें क्या कोई बताता नहीं है दोस्तों, क्योंकि इससे क्या नुकसान होता है। सबसे बड़ी बात है मैकेनिक को नुकसान होता है, इसलिए आपको ये छोटा प्रोसेस कोई नहीं बताता दोस्तों। जबकि होती देखो माना का काम ऐसा है कि आवाज़ आपको डरा देने वाली आएगी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है आवाज़ अगर इतनी भयंकर आए तो खर्चा भी इतना भयंकर ही होएगा। नहीं दोस्तों, छोटा प्रोसेस होता है हर चीज़ में, बस ये बताता कोई नहीं है, मैं बता देता हूँ सबको। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आई हो दोस्तों, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तों, क्योंकि आगे भी ऐसी जो मैकेनिकल छोटी छोटी नॉलेज है जो पब्लिक प्रॉफिट की है मैं अपने चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ, जिससे लोगों का फ़ायदा जरूर होता है। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो जो बेहतरीन होगी और आपके फ़ायदे की होगी।